फ्रेंड्स, मैं आज आपको सिकरा पक्षी के बच्चे दिखाने जा रहा हूँ आपको, जिसे हम बाज भी कह सकते हैं। दोस्तों, यह सिकरा पक्षी बहुत ही भयंकर पक्षी है। यानी कि यह पक्षी अन्य पक्षियों के बच्चों को मारकर इसके बच्चों को खिलाता है। देखिए दोस्तों, ये छोटे छोटे बच्चे, अभी इनका जन्म सिर्फ 2 दिन पहले हुआ है। अभी 1 घंटे में से बच्चा निकलना बाकी है। और इन 2 दिन में देखो कितने बड़े बड़े हो गए दोनों बच्चे। दोस्तों, इसी क्रम माँ पक्षी के अंदर देखकर कैसे डर रही है। यह अपने बच्चों को इसलिए छोड़कर नहीं जा रही है दोस्तों, क्योंकि इनके बच्चों में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है।